ये वाला मार्क ये इधर आएगा, इसके नहीं सेंटर में, ये दोनों आएगा, ये इधर सेंटर में आएगा इसके। ये वाला मार्क इधर आएगा, ये बैलेंस कैम है। ये वाला मार्क इधर आएगा, कट निशान है जो है। और ये जो दूसरा कैम है इसका मार्क ये वाला है, ये वाला मार्क है इसका। ये इसका ये मार्क ऐसे आएगा। ये जो चेंज का दूसरा मार्क है ये इधर आएगा, इसके पीछे आएगा, यानी इधर आएगा, इधर। ये मार्क यहाँ आएगा, देखो इसके बराबर आएगा। ये चेंज का पीला मार्क, ये देखो ये यहाँ है, ठीक है। और ये वाला यहाँ आया, दूसरा यहाँ, दूसरा ये ये इसके सामने है, ठीक है। और ये पीला मार्क